हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको ऐसे 5 पॉइंट्स बताऊंगा जिसे टाइपिंग एग्ज़ाम के दौरान आपको ध्यान रखना है। इन 5 पॉइंट्स के माध्यम से प्रैक्टिस के दौरान इंग्लिश में आपकी स्पीड 35 की स्पीड होने पर भी आप टाइपिंग एग्ज़ाम को क्लियर कर लोगे। तो वीडियो पर बने रहें और पूरा देखें। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि आने वाली सभी नॉलेजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आप शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारा पहला पॉइंट्स है ओवर कॉन्फिडेंस। दोस्तों, जिन स्टूडेंट्स की इंग्लिश टाइपिंग स्पीड 35 से अधिक होती है, अर्थात 45 या 50 के बीच होती है, उनके फेल होने का कारण उनका ओवर कॉन्फिडेंस होता है। दोस्तों, इंग्लिश टाइपिंग एग्जाम में 35 की स्पीड मांगी जाती है और हिंदी में 30 की स्पीड मांगी जाती है, अर्थात 10 मिनट में इंग्लिश टाइपिंग वालों को 350 वर्ड टाइप करना होता है और हिंदी टाइपिंग वालों को 300 वर्ड टाइप करना होता है। लेकिन ज़्यादा स्पीड वाले ओवर कॉन्फिडेंस के कारण, ज़्यादा वर्ड टाइप करने के कारण ज़्यादा गलतियां कर देते हैं, जिस कारण वह अच्छी स्पीड होने के बावजूद भी टेस्ट में फेल हो जाते हैं। दोस्तों, मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा, क्लर्क और स्टेनो की फाइनल कट ऑफ लिस्ट केवल लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर लगती है और टाइपिंग टेस्ट केवल क्लियर करना होता है। ज़्यादा वर्ड टाइप करने से कोई अंक नहीं दिए जाते हैं। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट में केवल 5% गलतियां ही माफ़ होती हैं, अर्थात इंग्लिश टाइपिंग में यदि आपने 10 मिनट में 400 वर्ड टाइप किए हैं तो केवल 20 गलतियां माफ़ होंगी। यदि आपने 21 गलतियां कर दी हैं तो आप फेल हैं। इसलिए दोस्तों, यदि आपकी टाइपिंग स्पीड 50 की भी है तो ज़्यादा वर्ड टाइप करने के बारे में ना सोचकर टाइपिंग की एक्यूरेसी के बारे में सोचें। अर्थात भले ही आप इंग्लिश टाइपिंग में 10 मिनट में 350 वर्ड ही टाइप करें, लेकिन गलतियां केवल 5% से कम होनी चाहिए। इससे आप निश्चित ही पास हो जाएंगे। दोस्तों, दूसरा पॉइंट है कीबोर्ड का निरीक्षण। दोस्तों, जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाते हो तो आपको बहुत अच्छा कीबोर्ड दिया जाता है, लेकिन फिर भी आपको कीबोर्ड की जाँच कर लेना चाहिए कि कहीं आपके कीबोर्ड की कोई की ऐसी तो नहीं है जो काम नहीं कर रही है। और ख़ास तौर पर आप कैप्स लॉक और नम लॉक को अवश्य जांच लें। दोस्तों, मैं आपको जानकारी देना चाहता हूं कि टाइपिंग के दौरान कैप्स लॉक ऑन होने पर हमारे वर्ड विपरीत बनते हैं, अर्थात इंग्लिश में बिना शिफ्ट के ही बड़े लेटर बनते हैं और हिंदी में सभी लेटरों का आधा वर्ड बनता है। और इसी तरह यदि आपके कीबोर्ड का नमलॉक ऑन होने पर ही आपके संख्या वर्ड बनेंगे, अन्यथा आप संख्या वर्ड नहीं बना पाओगे। दोस्तों, यह की कैप्स लॉक होती है जहां मेरी उंगली है और यह की नमलॉक होती है। इनके ऑन और ऑफ का इंडिकेशन यहां से पता चलता है। कैप्स लॉक और नमलॉक की ऑन होने पर ये दोनों लाइटें जल जाएंगी और ऑफ होने पर बंद हो जाएंगी। देखिए, मैं करके दिखाता हूँ। जैसे ये नम लॉक अभी ऑन है, इसको मैं दबाऊंगा, देखिए ऑफ हो गई। इसको दोबारा दबाऊंगा तो ये ऑन हो गई। इसी तरह कैप्स लॉक जो मैंने बताया था आपको, ये कैप्स लॉक है, इसको मैं दबाऊंगा तो ये ऑन हो गया। देखिए, ये ऑन हो गया। इसको मैं दोबारा फिर दबाऊंगा, इधर जो कैप्स लॉक है मेरी बाएं हाथ की उंगली में, तो ये ऑफ हो जाएगा। इसको दोबारा दबाऊंगा तो ये ऑन हो जाएगा। दोस्तों, इस बात का विशेष ध्यान रखें, अन्यथा आपको जब तक पता चलेगा तब तक बहुत सी गलतियां कर चुके होंगे और उन गलतियों को काटने के लिए आप बैक स्पेस का इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि टाइपिंग एग्ज़ाम के दौरान बैक स्पेस काम नहीं करता है। इसलिए दोस्तों, टाइपिंग शुरू करने से पहले आप अपने कैप्स लॉक की को ऑफ रखें और नम लॉक की को ऑन रखें। दोस्तों, नंबर 3 है स्पेशल लेटर की टाइपिंग। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट के दौरान 90% आपके पैराग्राफ में स्पेशल लेटर भी दिए जाते हैं, जैसे @ हैज़, एंड इत्यादि। ये सब स्पेशल लेटर होते हैं। ये लेटर हमारी ऊपर वाली नंबर रो पर होते हैं, जिन्हें बनाने के लिए हमें शिफ्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये जो उंगली पर मेरे देख रहे हैं शिफ्ट, इन्हें प्रेस करने के बाद में तब इस लेटर्स को दबाएंगे, तब ये हमारे लेटर बनते हैं। दोस्तों, टाइपिंग पैराग्राफ की प्रैक्टिस के दौरान ये लेटर बहुत कम पाए जाते हैं, जिस कारण इन लेटरों की प्रैक्टिस भी बहुत कम हो पाती है। इस कारण अपनी उंगलियों को होम रो पर रखकर बनाने में गलती होने के ज़्यादा चांस हो जाते हैं। दोस्तों, यदि आपको होम रो से इन लेटरों की अच्छे से प्रैक्टिस है
तभी आप होम रो से बनाने की कोशिश करें, अन्यथा जैसे आप बना सकते हैं वैसे बनाएं। भले ही इन लेटरों को बनाने में आपके 4 से 5 सेकंड ही क्यों ना लग जाएं, लेकिन इन्हें किसी भी माध्यम से सही बनाएं। दोस्तों, हमारे अंगूठे को यदि 1 नंबर दे दिया जाए तो इस हिसाब से हमारी इस उंगली का नंबर 2 हो जाता है, और इसी तरह हमारा 1 से लेके 5 तक इन उंगलियों का नंबर बन जाता है। दोस्तों, मैं अपने बारे में बताऊंगा स्पेशल लेटर में किस तरीके से बनाता हूं। मैं स्पेशल लेटरों को बनाने के लिए अपने बाएं हाथ की 2 नंबर उंगली से शिफ्ट प्रेस करता हूं, और दाएं हाथ की 2 नंबर उंगली, ये हमारी 2 नंबर उंगली हो गई, इस उंगली से मैं स्पेशल लेटर को प्रेस करता हूं, जिससे कभी भी मैं स्पेशल लेटर बनाने में गलती नहीं करता हूं, क्योंकि ये मेरी आदत में है। दोस्तों, आपको जैसे अच्छे लगे इन लेटरों को बना सकते हो, परंतु ध्यान रखें टाइपिंग के दौरान सही बनने चाहिए। दोस्तों, नंबर 4 है हमारा कंपटीशन। दोस्तों, टाइपिंग हॉल में एक साथ कई स्टूडेंट्स टेस्ट देते हैं। ऐसे में जब एक साथ कई टाइपिंग कीबोर्ड चलने से हॉल में ज़्यादा शोर हो जाता है। इससे प्रत्येक स्टूडेंट को लगता है कि सभी लड़के बहुत तेज़ी से टाइपिंग कर रहे हैं और मैं धीरे धीरे टाइप कर रहा हूँ, और इस तरह फेल होने के डर से अपनी उंगलियों की स्पीड बढ़ा देता है, जिससे टाइपिंग में गलतियां होनी शुरू हो जाती हैं और वह फेल हो जाता है। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल ना करें। दोस्तों, आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि जो पैराग्राफ आपको दिया गया है वह पैराग्राफ बिना गलती के दिए गए समय में पूरा टाइप करना है, क्योंकि वह पैराग्राफ उतने ही शब्दों का होता है जितने में हमें पास होना है 10 मिनट में। इस तरह आप निश्चित ही टाइपिंग टेस्ट में पास हो जाओगे। दोस्तों, हमारा नंबर 5 और आखिरी है इम्पोर्टेंस ऑफ ऑल लेटर्स। दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट में दिए गए छोटे छोटे लेटर्स जैसे कॉमा, ये मेरी उंगली पे देख रहे होंगे, ये कॉमा है, ये इन्वर्टेड कॉमा, दोस्तों सेमी कॉलम, स्लैश, ये स्लैश है, ये भी एक स्लैश है, इत्यादि। ये हमारे छोटे लेटर होते हैं जिनकी अलग से गिनती नहीं होती है, लेकिन कुछ शब्दों के साथ लगाया जाता है। दोस्तों, यदि आपके पैराग्राफ में ये लेटर दिए गए हैं तो इन्हें ज़रूर टाइप करें, अन्यथा आपकी गलती मानी जाएगी। दोस्तों, ध्यान रखें कि जैसा पैराग्राफ टाइप के लिए दिया गया है वैसा ही पैराग्राफ टाइप करें, और पैराग्राफ में जहाँ पैरा दिया गया है वहीं पैरा दें। तो दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पर बने रहने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।